तो भाई आज मैं आप लोगों को ट्रैक्टर के साथ टॉप 3 ऐसे कारनामे बताने वाला हूं जिसे भाई आप देखकर पक्का हंसोगे ही। इसमें से नंबर 3 पर आता है हमारा ये भाई का कारनामा, और इसने भाई ड्रिफ्ट मारने के चक्कर में अपने जो ट्रैक्टर की ट्रॉली है उसको ही पलटा दिया है। नंबर 2 पर आता है हमारा ये भाई का कारनामा, और इसने भाई जो ट्रैक्टर के व्हील होते हैं उसमें ही अपने आप को बंद कर लिया है और गोल गोल घूम रहा है। भाई लोग भी क्या क्या कर लेते हैं। और अगर आप नंबर 1 वाला जानना चाहते हो और महाकाल के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री महाकाल लिख देना, और हम लोग सनातनी हैं तो जय श्री राम भी लिख देना। तो नंबर 1 पर आता है हमारा ये भाई का कारनामा, और भाई इसने तो अपने जो ट्रैक्टर को है पूरा ही पानी में डुबा के क्या बैठा है।